हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय मिनी ब्लॉग। आज मैं ले आई हूँ आप लोगों के बच्चे के लिए एक और खिलौना। ये है मूविंग डॉग। देख सकते हैं मूविंग डॉग जो बच्चों को बहुत ही पसंद आएगा क्योंकि इसका कलर कॉम्बिनेशन भी बहुत ही अच्छा है। देख ही सकते हैं, येलो, रेड, ग्रीन, इतने अच्छे अच्छे कलर्स के साथ ये डॉग आपको मिल जाता है। और जब ये चलता है तो ये साउंड भी करता है ताकि बच्चे लोग को ये अट्रैक्ट करे अपनी ओर, और बच्चे लोग इसे पकड़ के चलना बहुत ही प्रेफर करेंगे। अगर आप भी अपने बच्चे लोग को इंजॉयबल मूवमेंट इन्वायरमेंट देना चाहते हैं तो ये वाले डॉग खरीद सकते हैं। वैसे ये डॉग मुझे 400 से 500 के अंदर मिल गया था। आपको भी आराम से इजीली कहीं भी मिल जाएगा। वैसे मूविंग खिलौने के लिए बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं, जैसे कि डॉग, कैट और भी बहुत कुछ लकड़ी के आइटम्स होते हैं। वैसे ये डॉग बहुत ही अच्छा है। देख ही सकते हैं इसमें एक धागा भी दिया हुआ है जिसकी मदद से भी बच्चे लोग इसे आगे पीछे कर सकते हैं। अगर आपका बच्चा शुरू में चलना स्टार्ट कर रहा है तो उसके लिए ये बहुत ही अच्छा रहेगा, और आप इसे अपने बच्चे को दे सकते हैं ताकि वो इसे ले और इसकी साउंड से खुश रहे। तो आप लोग इसे परचेस करिए। ये डॉग बहुत ही सुंदर है, और इस टाइप की और भी आइटम्स मूवेबल तो आप लोग खरीद सकते हैं। सिर्फ डॉग ही नहीं, मार्केट में बहुत सारे ऑप्शंस अवेलेबल हैं। तो आप लोग भी ले लीजिए कुछ जल्दी से और अपने बच्चे को खुशनुमा माहौल दीजिए। बाय बाय गाइस, लव यू ऑल।